इतनी बारिश हो रही है ना, दिल तो बहुत खुश है इस बारिश से, बट मेरा पेट दुखी है क्योंकि मेरे पेट को कुछ अच्छा खाना है, कुछ चटपटा सा। और इतनी बारिश में मैं तो बाहर जा नहीं सकती, तो मैंने सोचा क्यों ना घर पे ही कुछ अच्छा और चटपटा बनाया जाए, जिससे पेट भी खुश, दिल भी खुश और इस बारिश का मजा भी ले सकूं मैं घर में। तो घर में मेरे पास कॉर्न पड़े थे और मैंने उसकी कॉर्न चाट बना ली। इतनी सिंपल है बट इतने सारे फ्लेवर्स रहते हैं इसमें, और इसमें आप अगर खटाई डाल दो तो और मज़ेदार हो जाता है।